कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। हमारे मिनी व्लॉग में आपका स्वागत है। और आज सोमवार के दिन की शुरुआत हमने भगवान शिव के मंदिर जाने से की और इसके बाद बच्चों के लिए खाना तैयार करने के लिए किचन में गई। और आज मैं बच्चों के लिए भरमा भिंडी की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। आज खाना बनाने में थोड़ा सा लेट हो गया है, इसलिए सबको भूख लगी है, सब खाने के लिए बहुत वेट कर रही हैं, इसलिए जल्दी से आटा लगाया और बच्चों के लिए खाना तैयार किया। ये देखिए, ये है मेरी आज की थाली। और खाना खाने की थोड़ी ही देर बाद एसी की सर्विस करने वाले भैया, उन्होंने एसी की सर्विस की और मैंने सबके लिए बनाई चाय। अब करते हैं आज के व्लॉग का एंड। सो कल मिलते हैं एक नए मिनी व्लॉग के साथ। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थैंक यू, बाय।